आपका यही कहना है कि पैदाइश के फौरन बाद भी ये टेस्ट हो जाता है बच्चे का समात का? जी, पैदाइश के अब तो बहुत ऑडियोलॉजी की फील्ड में बहुत एडवांसमेंट हो चुकी है, जिससे ये है कि वो छोटे बच्चे जो खुद बता नहीं सकते कि हम आवाज़ सुन सकते हैं या नहीं, हम उन बच्चों का सुला कर मतलब जदीद टेक्नोलॉजी से जदीद जो मशीन्स हैं उसके थ्रू उनके ब्रेन में जो आवाज़ के अगेंस्ट जो एक्टिविटी जनरेट होती है, वेव्स जो पैदा होती हैं, हम वहाँ से जो है वो टेस्ट करके उनकी हेयरिंग का जो है वो अंदाज़ा कर सकते हैं कि बच्चे की हेयरिंग इस वक्त कैसी है, क्या उसको कोई मसला है या वो नॉर्मल रेंज के अंदर है। तो सर पाकिस्तान में भी इसकी सहूलत है, ये मशीन्स अवेलेबल हैं? जी, सारी लेटेस्ट जो आप कह रहे हैं कि टेक्नोलॉजी